ध्यान से देखो इस बंदे को, इसकी वजह से आपको किडनी में हार्ट अटैक भी आ सकती है, क्योंकि ये सिर्फ एक गाड़ी धोने का 12 लाख रुपया लेता है और फिर भी लोगों की लंबी लाइनें लगती है। ये गाड़ी धो रहा है या नई गाड़ी दे रहा है, मतलब 12 लाख, इतने में तो एक न्यू कार आ सकती है। दरअसल इस बंदे का नाम है गुरुचरण सहोता, जो कि इंग्लैंड में है, और इनके कस्टमर वो है जिनके पास रोल्स रॉयस, बुगाटी, जी वैगन जैसी लग्जरी कार्स है, लेकिन फिर भी 1200 के बदले 12 लाख कुछ ज्यादा ही हो गया। वेल ये इसीलिए क्योंकि कार वॉश के बाद ये माइक्रोस्कोपिक कंप्यूटर से चेक करता है कि पूरी कार पर छोटे से छोटा कोई डस्ट तो नहीं है, अगर है तो उसे क्लीन कर देता है, मतलब एकदम न्यू जैसा बना देता है, और इसीलिए इनके कस्टमर को ये सर्विस बहुत अच्छा लगता है।